शुगर और ब्लड प्रेशर के बाद अगर कोई पाकिस्तान की नेशनल बीमारी है तो वो है गैस का मसला और उसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट सर पे गैस चढ़ जाना। मेरा नाम डॉक्टर हमजा है और आज हम बात करेंगे कोलीलिथियासिस के बारे में। कोलीलिथियासिस एक ऐसी बीमारी है जिसको आम जुबान में पित्ते की पथरी कहा जाता है। पित्ता एक ऐसा ऑर्गन है जिसके अंदर आपके जिगर के सारे जूस आकर स्टोर होते हैं और जब भी आप कोई चिकनाई वाली चीज, मिर्च मसाले वाली चीज, तली हुई चीज या दूध और दूध से बनी चीज खाते हैं तो उसके बाद पित्ते से वो जूस रिलीज होता है और उसको हजम करने में लग जाता है। अगर आपके पित्ते में पथरी होती है तो अक्सर लोगों को ये शिकायत होती है कि जैसे ही वो खाना खाते हैं तो उनके जिगर वाली साइड पे दर्द शुरू हो जाता है, उनको दिन भर खट्टे ढिकार आते रहते हैं और गैस बनती है जो गैस सर पे चढ़ती है। इन अलामात के साथ अक्सर लोगों में ये देखा जाता है कि उनके पित्ते में पथरी है। ये पित्ते में पथरी अल्ट्रासाउंड पर डायग्नोज होती है और इसका इलाज सिर्फ ऑपरेशन है। अक्सर लोग हमारे पास आकर कह रहे होते हैं कि इसका इलाज दवाइयों से मुमकिन है या नहीं, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसका इलाज सिर्फ ऑपरेशन है, उसके अलावा परहेज है। परहेज में क्या क्या आता है कि आप मिर्च मसाले, तली हुई चीजें, चिकनाई वाली चीजें और दूध से बनी चीजों से परहेज करेंगे। अपनी सेहत का ख्याल रखें। अगर आपको इस तरह के अलामात आ रहे हैं तो बराए मेहरबानी अपने करीबी हॉस्पिटल में जाकर अल्ट्रासाउंड करवाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में।